हेलो एवरीवन एटा थिला हमर उटी रे फर्स्ट मॉर्निंग तो सकाळ उठला बेलू को विंडो सारा पूरा काकर भर्ती हो सारी तापर मु फटाफट बाहरी पड़ली कहीं हमको बहुत जगह बुलबार थिला गोटे दिन रे एमानकर खाଇବା पिबा भी सरी जाइथिला तापर हमें कटेज को कलु लॉक आ बस ने की चलिलु एम्पालाडरू उटी को आ उटी आपण को बस खर्च बहुत कम पड़िबा हमको तो बहुत कम पड़थिला तापर पहुंच गलु फटाफट हमें बोट हाउस रे भी प्रबल गहली कहीं समर टाइम रे उटी रे बहुत लोक जाई थांती बहुत गहली थाए आमर बोट हाउस रे आमे 4 जण थिलु आमे नेथिलु गोटे बोट तो गोटे बोट पई हमकु नेथिले आपसे हमठु नेथिले 400 टंका आ 400 टंका नेथिले सिक्युरिटी मनी हिसाब रे जदि हमें तांको बोट को सुस्थ सबल भाव रे आनि फेरी दउ ताले से हमकु 400 टंका रिटर्न कर देथिले तापरे आमे सेठी बहुत गुडे पिक्चर क्लिक करथिलु आपण जदि मो इंस्टा रे अछनी ताले देखथिबे केते सुंदर सुंदर पिक्चर क्लिक करथिलु जदि नाहाती जल्दी जाके फॉलो कर दियंतु पुणी आपन के संग रे देखा नेक्स्ट वीडियो रे आ गुटे नुवा जगह रे।